भगवान विश्वकर्मा जी ने सोने की लंका बनाई। भगवान विश्वकर्मा जी ने द्वारिका बनाई। भगवान विश्वकर्मा जी ने स्वर्ग बनाया। इसलिए ऐसे भगवान को वहां पर स्थान देंगे और उनका सिंहासन अगर होगा तो वो सोने का होगा। भगवान विश्वकर्मा जी को हम लोग एक स्थान देने का काम रिवर फ्रंट पे करेंगे। प्रभु जी नी मैं